तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका दोस्तों स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो थंबनेल तो आपने देख लिया कि दोस्तों कि आज हम क्या करने वाले की तो दोस्तों आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने जो गुब्बारे थे वो दोस्तों सारे के सारे ही इधर फुला दिए हैं। इसके ऊपर दोस्तों आज हम ट्रैक्टर चलाएंगे और फिर देखते हैं कि क्या होता है। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने ये ट्रैक्टर को ला दिया है। अब ट्रैक्टर को दोस्तों इस बलून के ऊपर चलाएंगे और फिर देखते हैं कि दोस्तों क्या होता है। तो चलिए तो यहाँ पर दोस्तों आपने देखा कि हमने बलून के ऊपर ट्रैक्टर चलाया और दोस्तों कितना मज़ा आया। तो दोस्तों सब आपने देखा होगा। तो अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आया तो दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।